वीडियो शुरू करने से पहले आपको हम बता दें कि आप मेरा वीडियो क्यों देखे हो, क्योंकि हम खुद अपना स्पीड 40, 45 और 50 के आसपास लेके गया हूँ, जिसका प्रूफ आपको ये साइड है, दिखला देते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रिंस कुमार। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं BSF SCM का टाइपिंग कैसे होगा एग्ज़ाम हॉल में, यही। और हम बात करने वाले हैं जो टाइपिंग स्पीड कैसे बढ़ाना है और एक्यूरेसी मेंटेन कैसे करना है। हम इसी सब के रिलेटेड इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो चलिए आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आप सभी का हम आशा करते हैं कि आप सभी का स्पीड 20 या 25 WPM होगा। यहाँ पे आके अक्सर बच्चे का स्पीड यहीं पे आके रुकता है। इसके रुकने के लिए, इस स्पीड बढ़ाने के लिए आपको करना क्या होगा, डेली एक पैराग्राफ को 3 टाइम हर दिन आधा आधा घंटा आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा। रोज़ प्रैक्टिस कर लीजिएगा तो 25 से स्पीड जाके रुकेगा आपको 30 या 32 पे। 30 या 32 पे रुकने के बाद फिर आपको 10 दिन तक प्रैक्टिस कीजिएगा। 10 दिन तक लगातार 32 के आसपास आएगा स्पीड। उससे भी टाइपिंग को लगातार करते रहिएगा तो वहाँ पे जाके फिर 40 के आसपास स्पीड जाके पहुँच जाएगा। निरंतर ये आधा घंटा 3 टाइम प्रैक्टिस कीजिएगा तो आपका स्पीड ज़रूर है कि 50+ हो जाएगा। ये रहा स्पीड बढ़ाने की बात। तो आते हैं सेकेंड स्टेप, एक्यूरेसी कैसे मेंटेन करना है। एक्यूरेसी मेंटेन करने के लिए आपको तो पहले आपका स्पीड आ ही गया है 40-45 के आसपास या 50 के आसपास आ गया है। तो स्पीड मेंटेन करने के लिए आपको एक्यूरेसी मेंटेन करने के लिए आपको हर एक वर्ड को ध्यान से और स्लो टाइपिंग करना है। स्लो टाइपिंग करने से आपका एक्यूरेसी बढ़ेगा तो स्पीड भी बढ़ जाएगा। और आशा कीजिएगा जो धीरे धीरे आप बैक स्पेस बटन का यूज़ ना करें। बैक स्पेस बटन का यूज़ नहीं करने के लिए आपको बेस्ट सलाह देंगे, जो बैक स्पेस बटन जो होता है कीबोर्ड में, उसको निकाल के हटा के अलग रख दीजिए। अगर बाद में ज़रूरी पड़ता है तो फिर बाद में लगा लीजिए टाइपिंग करने के बाद। ऐसे में होगा क्या, आपका माइंड सब कॉन्शियस माइंड में घुस जाएगा, जो बटन वहाँ नहीं है, उंगली नहीं जाएगा बार बार। जैसा कि मैं प्रैक्टिस करता हूँ, मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ आपसे। हम ऐसे ही करके स्पीड बढ़ाए हैं। आप देख सकते हैं जो इस साइड में हम लगा दे रहे हैं, मेरा स्पीड अभी कितना है, 50 के आसपास धीरे धीरे पहुँच जाएगा। अभी 45-46 ऐसे जा रहा है स्पीड। थर्ड स्टेप ये है जो एग्ज़ाम हॉल में कैसा देगा सीट। एग्ज़ाम हॉल में हम पिछले साल ही जो BSF SCM का जो टाइपिंग हुआ है और SCM का भी टाइपिंग हुआ है, उसका मैं PDF कहीं से निकाला हूँ, वो भी आपको प्रोवाइड करा दूँगा मैं अपने टेलीग्राम चैनल में, जो कि उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आप वहाँ से जाके ये पेज ले सकते हैं। इस प्रकार है, देख लीजिए आप सभी लोग, इस प्रकार वहाँ पेज है जो देगा आपको मैटर टाइप करवाने के लिए। इसको टाइप कैसे करना है, सो अब आगे हम इस वीडियो में बताते हैं जो टाइप कैसे करना है। टाइप करने के लिए आपको निकाल के इसको, जिसके पास लैपटॉप होगा तो वो तो जानते ही होंगे जो MS वर्ड में टाइप करना है। जिनके पास फ़ोन होगा वो अपने फ़ोन के नोटपैड खोल लेंगे। नोटपैड खोलने के बाद ये जो होता है, टाइप करने से पहले आप बगल में 10 मिनट का टाइमर लगा लें, ताकि इससे ये पता चल जाएगा आपको जो हम 10 मिनट में कितना वर्ड टाइप कर पा रहे हैं देख के। क्योंकि होता है ना, सॉफ्टवेयर पे टाइपिंग करने से मेरा एक्यूरेसी या स्पीड थोड़ा ज़्यादा हो जाता है। एकाएक जो हम आते हैं इस पर मैटर देख के टाइप करने के लिए, तो मेरा स्कोर कम हो जाता है। ये सभी बच्चे के साथ होता है, इसीलिए आप टाइमर लगा ले। टाइमर लगाने से आपका स्पीड और WPM पता चल जाएगा जो कितना आ रहा है। उसी के अनुसार आपका इम्प्रूव भी कीजिएगा, जो कैसे हम इम्प्रूव करें ये टाइपिंग स्पीड को। तो चलिए आगे हम इस वीडियो में जानते हैं जो टाइपिंग के बाद ये वर्ड WPM हम निकालना सीखेंगे, जो कैसे कितना टाइप वर्ड किए, कितना मिनट लगा। इसके लिए कॉपी पे चलते हैं। तो चलिए हम देखते हैं जो आप लोग टाइप कीजिएगा नोटपैड में फ़ोन पे, तो 10 मिनट में कितना वर्ड टाइप कर पाते हैं, इसके लिए कॉपी कलम से हम निकालना सीखते हैं। मान लीजिए अब 10 मिनट में एक पैराग्राफ छूट जाता है आपको, यहाँ शुरू में कुछ छूट ही जाता है, तो यहाँ तक टाइप कर पाए या यहाँ तक ही टाइप कर पाए, तो उसके लिए आपको
पूरा जितना वर्ड लेटर टाइप किए हैं वो गिन लीजिए। वो गिन लीजिएगा तो आपके, चलिए कॉपी पर बता देते हैं आपको। ये बात समझ लीजिए पहले आप, जो एक WPM में स्पीड जो होता है वो 5 लेटर का होता है। 5 लेटर जैसे ABCDEFGH ऐसे जो हो गया, 5 गो लेटर काउंट करेंगे, 5 गो या 4 गो ही लेटर, 4 लेटर पूरा, तो उसमें स्पेस बार भी अगर हम दाबे हैं तो वो भी काउंट हो जाएगा वहाँ पे। तो कुल मिला के 1 WPM वहाँ पूरेगा। मान लीजिए आपको यहाँ पे एक पैराग्राफ छूट जाता है, इतना ही टाइप कर पाते हैं 10 मिनट के अंदर। पहले आप 1700, मान लीजिए 1700 की स्टॉक आप प्रेस किए, 1700 लीटर प्रेस करिए 10 मिनट में, तो उसको आप 1700 को 5 से डिवाइड देना है, तो 5 से डिवाइड दीजिएगा तो आपको वर्ड आ जाएगा 340 वर्ड आ गया। 340 वर्ड में आपको मिनट से भाग देना है 10 से, 10 मिनट में तो 34 आता है, 34 WPM आपका टाइपिंग स्पीड आ जाएगा। आप सभी भी अगर जितना वर्ड या लेटर टाइप करते हैं इसी तरीके से निकालिएगा तो आपका भी आ जाएगा आसानी से। आशा करते हैं आप मेरा वीडियो से कुछ ना कुछ ज़रूर सीखे होंगे।